जनपद हरदोई की रिजर्व पुलिस लाइन हरदोई में बलवा ड्रिल का आयोजन किया गया, जिसमें पुलिस लाइन के पुलिस बल के अतिरिक्त जनपद हरदोई की स्थानीय अभिसूचना इकाई एवं फायर ब्रिगेड द्वारा भी प्रतिभाग किया गया। इस ड्रिल के माध्यम से जनपद हरदोई के पुलिस कर्मचारियों को शांति एवं कानून व्यवस्था को सुदृढ़ बनाए रखने के लिए प्रशिक्षण प्रदान किया गया। बलवा ड्रिल के उपरांत पुलिस अधीक्षक हरदोई द्वारा उपस्थित पुलिस कर्मियों को बलवा ड्रिल दंगा नियंत्रण योजना के दौरान उपयोग किए जाने वाले दंगा निरोधक उपकरणों, केन शील्ड, टीयर गैस गन, बॉडी प्रोटेक्टर, पंप एक्शन गन, हेलमेट आदि की कानून व्यवस्था संबंधी ड्यूटी में महत्व के संबंध में अवगत कराते हुए प्रत्येक कानून व्यवस्था ड्यूटी में इनका उपयोग किए जाने हेतु निर्देशित किया गया।